अस्सलाम वालेकुम। आज है लेक्चर नंबर 4। कोरियन ज़ुबान हम सीख रहे हैं। इंशाल्लाह मैं हर उस शख्स को गारंटी देता हूँ कोरियन ज़ुबान सीखने की जो स्टेप बाय स्टेप चला आ रहा है, चीज़ों को वैसे ही तैयार कर रहा है जैसे स्टेप बाय स्टेप मैं तैयार करवा रहा हूँ, ख्वाह वो इंडिया से है या पाकिस्तान से है। लेक्चर नंबर 4 में हमने क्या पढ़ना है, सबसे पहले इस चीज़ को समझ लें। लेक्चर नंबर 2 में लेक्चर नंबर 2 पे ज़रा गौर करें, जो पढ़ा था आपके सामने है। मैं उम्मीद करता हूँ आपने लेक्चर नंबर 2 अच्छे से सुना होगा। लेक्चर नंबर 2 में मैंने कॉन्सोनेंट्स की शक्लें, यानी कि ये दिखते कैसे हैं, कि इनको लिखा कैसे जाता है, ये देखें आपके सामने लिखा हुआ है। 19 के 19 कॉन्सोनेंट्स की मैंने शक्लें और इनके नाम, जैसे इसको गियो कहते हैं, ठीक है, इसको नियोन कहते हैं, इसको दीगत कहते हैं, इसको रियोल, इनकी शक्लें और इनके नामों की बात की थी, डिटेल के साथ आपको समझाया था। और आज के लेक्चर में क्या करने जा रहा हूँ मैं एक्सप्लेन। आज के लेक्चर में बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ को मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। देखिए, वो तो थे इनके नेम, ये तो थे इनके नेम, ठीक है, कॉन्सोनेंट्स के। अब इनकी मैं मज़ीद वजाहत करता हूँ और मैंने यहाँ पे ऊपर एक बात लिखी है, कोरियन ज़ुबान में हर कॉन्सोनेंट की 3-3 आवाज़ें हैं। कोरियन ज़ुबान में हर कॉन्सोनेंट की क्या हैं, 3-3 आवाज़ें हैं। ये लिखा मैंने पहली आवाज़, ये मैंने लिखा है दूसरी आवाज़, ये मैंने लिखा है तीसरी आवाज़, और यहाँ मैंने 19 के 19 कॉन्सोनेंट्स लिख दिए हैं, ठीक है। एक बात से आप कंफ्यूज ना हो जाएं, इसको ज़रा अच्छे से समझ लें कि ये जो थे ना, ये कॉन्सोनेंट्स की आवाज़ें नहीं थी, ये इनके नाम थे, इनकी पहचान करने के लिए, ठीक है। आवाज़ें ये नहीं होंगी इनकी। तो आज सिर्फ़ और सिर्फ हमने आवाज़ों को सीखना है। आपके ज़हन में जितने भी सवालात हों, आपने अपने ज़हन में ही रखने हैं, ख़ुद ब खुद वो क्लियर होते जाएंगे जैसे जैसे हमारी क्लासेस आती जाएंगी, जैसे जैसे आप स्टेप बाय स्टेप सीखते जाएंगे। तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें, ये मैंने बड़ी मेहनत से आपके लिए तैयार किया है। चलें शुरू करते हैं। देखिए, ये मैंने गियोक लिखा हुआ है, ठीक है, पहला कॉन्सोनेंट। मैंने बताया था इसकी 2 शक्लें हैं, ये भी इसी की शक्ल है और ये भी इसी की शक्ल है, ठीक है। कॉन्सोनेंट एक ही है, शक्लें इसकी 2 हैं। इसकी पहली आवाज़ होगी खे की आवाज़, दूसरी आवाज़ होगी इसकी गाफ की, और इसकी तीसरी आवाज़ होगी काफ की। ये देखें, काफ की, ठीक है। ये मैंने उर्दू में लिखा है, तो जो लोग इंडिया से सीख रहे हैं, इसी लेक्चर के एंड पे मैंने यही चीज़ें इंग्लिश में लिख के थोड़ा सा उनको एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो उसके लिए आप जो है वीडियो को एंड से देखें, जो इंडियन हजरात हैं, ठीक है। देखिए, मैंने कहा हर कॉन्सोनेंट की 3-3 आवाज़ें हैं कोरियन ज़ुबान में। हूबहू जैसे मैं सिखा रहा हूँ वैसे ही सीख लें, कोई किसी किस्म की टेंशन और परेशानी नहीं लेनी और कंफ्यूज नहीं होना कि जी 3-3 आवाज़ें कैसे हो सकती हैं, कैसे इनको पढ़ेंगे। तो मैं वही आपको बात बताता रहता हूँ कि मैं हर चीज़ आपके लिए अल्हम्दुलिल्लाह लेके आया हूँ स्टेप बाय स्टेप। जो सिखा रहा हूँ इसको हूबहू वैसे सीखिए। गियो की पहली आवाज़ है खे की, इसी गियो की दूसरी आवाज़ है गाफ की, और यही गियो कॉन्सोनेंट है, इसकी तीसरी आवाज़ है काफ की, ठीक है। ऐसे ही नियोन, दूसरा कॉन्सोनेंट है नियोन। नियोन की ऊपर देखें मैंने लिखा है पहली आवाज़, दूसरी आवाज़, तीसरी आवाज़, ठीक है, ऐसे सारे। नियोन जो कॉन्सोनेंट है कोरियन ज़ुबान का, इसकी पहली आवाज़ भी नून की होगी, इसकी दूसरी आवाज़ भी नून की होगी, और इसी नियोन की तीसरी आवाज़ भी नून की ही होगी।
यानी कि इसकी पहली, दूसरी और तीसरी आवाज़ सेम है, कोई फ़र्क नहीं, ठीक है इसमें। तीसरा कॉन्सोनेंट दीगत, इसको क्या कहते हैं? दीगत। इसकी पहली आवाज़ होगी थे की, यानी कि ते और हे को मिला के जो आवाज़ बनती है वो कौन सी बनती है? थे की, ठीक है। इसकी पहली आवाज़ होगी थे, यानी कि थ थ थ। इसी दीगत की दूसरी आवाज़ होगी दाल की, और इसी दीगत की तीसरी आवाज़ होगी ते की। देखें, पहली आवाज़ मुख्तलिफ है, दूसरी मुख्तलिफ है, और ये तीसरी आवाज़ मुख्तलिफ है। ये मैंने पहली, दूसरी और तीसरी आवाज़ ये लिखा हुआ है, ठीक है। अब हो सकता है आपके जहन में ये सवाल पैदा हो कि जी हमें पता कैसे चलेगा कि इसकी आवाज़ पढ़नी कौन सी है, जब एक एक कॉन्सोनेंट की तीन तीन आवाज़ें हैं, ठीक है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि पहली पढ़नी, दूसरी पढ़नी या तीसरी? तो इसका जवाब भी वही है कि मैं हर चीज़ जो है वो मौके की मुनासबत से अच्छी लगती है। अभी कुछ और नहीं बताना चाह रहा, कंफ्यूज नहीं करना चाह रहा इस वजह से, ठीक है। तो लिहाजा सिर्फ इनकी आवाज़ों को सीखिए कि पहली आवाज़ कौन सी है इस कॉन्सोनेंट की, दूसरी कौन सी है और तीसरी कौन सी है। इस बात को ज़रा सीखें। ये रियोल, रियोल की पहली आवाज़ होगी रे की, यही रियोल है देखें, लेकिन इसकी दूसरी आवाज़, ये देखें दूसरी आवाज़ इसकी होगी रे की। दूसरी पहली भी यानी कि सेम, दूसरी भी सेम, लेकिन इसकी, इसी रियोल की तीसरी आवाज़ लाम की होगी, रे की नहीं होगी, ठीक है। आगे आ गया पांचवा कॉन्सोनेंट, जिसको हम कहते हैं मी ओम। मी ओम की पहली आवाज़ होगी मीम की, दूसरी आवाज़ भी मीम की और तीसरी आवाज़ भी मीम की, यानी कि इनकी, इसकी तीनों आवाज़ें सेम है, कोई फ़र्क नहीं। ठीक हो गया जी। उसके बाद चौथा कॉन्सोनेंट हमारे पास है बी ओप, ठीक है। बी ओप की पहली आवाज़, बी ओप की पहली आवाज़ होगी फे की, यानी कि पे और हे को मिला के बनता है फ फ फ, ठीक है। फ की आवाज़ होगी इसकी पहली। लेकिन देखें यही बी ओप है, इसकी पहली तो आवाज़ फे की हो गई, ठीक है, फ की। दूसरी इसकी आवाज़ होगी बे की, जो उर्दू में बे की आवाज़ है, और इसी बी ओप की तीसरी आवाज़ होगी पे की, ठीक है। सातवां जो है शीओत, ठीक है। इसकी पहली आवाज़ या तो सीन की होगी या शीन की होगी, दोनों में से कोई एक होगी, दोनों नहीं हो सकती। कभी हम इसको सीन पढ़ा करेंगे, कभी इसको शीन पढ़ा करेंगे, वो भी हम डिसाइड, वो भी इसकी भी अलामात है, निशान जो है इसकी सारी मैं बताऊंगा आपको साइंस के, कब हम इसको सीन पढ़ेंगे, कब हमने इसको सीन पढ़ना है, कब शीन पढ़ना है, ठीक है। दूसरी आवाज़ भी इसकी या तो सीन की होगी या शीन की होगी, ठीक है। अभी सिर्फ इतना समझ लें, या सीन की हो सकती है या शीन की हो सकती है। इसी शियोत की तीसरी आवाज़ होगी ते की। ये जो मैं आपको साउंड्स बता रहा हूँ ना, ये इतनी अहम क्लास है, मैं कहता हूँ कि आपको रीडिंग आ ही नहीं सकती, कोरियन ज़बान आप पढ़ना सीख ही नहीं सकते जब तक कि ये आपको अच्छे से याद ना होंगी। आपको अच्छे से याद होना चाहिए। फ़र्ज़ करें आपको मैं बोलूँ जी थीगत, तो आपको आपके ज़हन में फ़ौरन आ जाए, पता आपको अच्छे से होना चाहिए कि इसकी पहली आवाज़ कौन सी है, दूसरी कौन सी है, तीसरी कौन सी है, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, लाज़िम मलज़ूम है। आठवां कॉन्सोनेंट है, इसी तरह सब की, सिर्फ इसी दीगत की नहीं। फ़र्ज़ कर लें गियोक है, तो आपको याद होना चाहिए कि इसकी पहली आवाज़ खे की है, दूसरी गाफ की है, तीसरी काफ की है।
ये अच्छे से याद होगा तभी जोड़ करके रीडिंग आप कर पाएंगे, कोरियन ज़बान को पढ़ना सीख पाएंगे, नहीं तो नहीं सीख पाएंगे। 8वां कॉन्सोनेंट है ईओंग। इसको क्या कहते हैं? ईओंग। इसकी पहली देखें, ये पहली आवाज़ चलती आ रही है ना, पहली आवाज़ पे मैंने क्रॉस का निशान लगाया, मतलब इसकी पहली कोई आवाज़ नहीं है, ये बिल्कुल साइलेंट है, खामोश है। इसी ईयोंग की दूसरी भी कोई आवाज़ नहीं है, दूसरे नंबर पर भी ये साइलेंट है, दूसरी भी इसकी आवाज़ साइलेंट है। लेकिन इसकी तीसरी आवाज़ साइलेंट नहीं है, वो है इंग की आवाज़। इंग, ठीक है, जैसे इंग्लिश में आईएनजी की होती है, ठीक है। तो मैं एक चीज़ फिर से बताता चलूँ, जो इंडिया से हज़रात सीख रहे हैं, मैंने जैसे पाकिस्तानी अफराद के लिए उर्दू में ये मैंने इनकी साउंड्स लिखी हैं, तो आपके लिए जो है वो मैंने इंग्लिश में साउंड्स इसकी लिखी हैं। वो मैं इसको पूरे को एक्सप्लेन करने के बाद आपकी तरफ जो है जाऊंगा, इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा इंग्लिश में भी, बेफिक्र रहें आप। आगे आ गया जी ओत। देखें, ये जी ओत की दो शक्लें हैं, ठीक है। ये भी जी ओत और ये भी जी ओत। दो बुक में से कोई भी बुक में कोई भी इसकी शक्ल इस्तेमाल हो सकती है। कभी ये लिखा हुआ आएगा, कभी ये लिखा हुआ आएगा, तो आपने टेंशन और परेशानी नहीं लेनी। अगर ये लिखा हुआ है तब भी जी होता है, ये लिखा हुआ आए तो तब भी ये क्या है? जी होता है। इसकी पहली आवाज़ होगी छ की, छ छ छ। ये मैंने बोल के भी आपको बता दी, ठीक है। छ की बात होगी इसकी। इसी की दूसरी आवाज़ होगी जीम की, और इसकी तीसरी आवाज़ होगी ते की। ठीक हो गया जी। आगे 10वां कॉन्सोनेंट आ गया। कुछ बातें मैं हर बार हर वीडियो में कहता हूँ ताकि आपके जहन में वो पक्की हो जाएं। देखिए, अगर आपका पेपर करीब है तो आप फिर तो चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा आप चीज़ को कवर करें, लेकिन करना अच्छे से कवर है, फिर ही फ़ायदा होगा। लेकिन अगर आपका पेपर अभी नज़दीक नहीं है, अभी 4-5 माह आपके पास बासानी से हैं, ठीक है, तो शुरू में आप जो है वो 5-5 कॉन्सोनेंट्स की आवाज़ों को याद कर लीजिएगा, या 10-10 की आवाज़ों को याद कर लीजिएगा। आप जितना भी काम करें, जितना भी याद करें, उसको उम्दा तरीके से करेंगे तभी आपको फ़ायदा होगा। अभी जैसे-जैसे हमारे लेक्चर्स आगे आएँगे तो वही जो है वो शख्स समझ पाएगा जिसने मेरे पहले लेक्चर जो हैं वो अच्छे से कवर किए होंगे, अच्छे से उन्होंने उसको समझा होगा और याद भी किया हुआ होगा, ठीक है। 10वां कॉन्सोनेंट है ही ओत। इसकी भी दो शक्लें हैं, देखें। इस शक्ल का फ़र्क सिर्फ इतना है, ये वाली छोटी सी लाइन का, इसमें ऐसे है और इसमें ऐसे है। कॉन्सोनेंट ये एक ही है, शक्लें सिर्फ इसकी दो हैं, ठीक है। पहली आवाज़ इसकी होगी हे की, दूसरी आवाज़ इसी कॉन्सोनेंट की फिर हे की ही होगी, यानी कि पहली और दूसरी आवाज़ इसकी सेम है, ठीक है। लेकिन तीसरी आवाज़ इसकी ते की होगी, ठीक है। इस वजह से भी परेशान और कंफ्यूज नहीं होना कि देखें, जैसे ये 9वां कॉन्सोनेंट जो जी होता है, इसकी तीसरी आवाज़ ते की है और नीचे ही होता है, इसकी भी आवाज़ ते की है, तो कोई मसला नहीं। अगर इसकी आवाज़ भी तीसरी ते की है, इसकी भी तीसरी आवाज़ ते की है, तो कोई मसला नहीं, कोई परेशानी नहीं, ये परेशान होने वाली बात ही नहीं है, ठीक है। इसी तरह अगर इसकी पहली आवाज़ हे की है और दूसरी भी हे की है, तो तब भी कोई मसला और परेशानी नहीं है, ठीक है। आगे आ गया 11वां कॉन्सोनेंट, इसको कहते हैं खी ओक, ठीक है। इसकी दो शक्लें हैं, ठीक है। कभी बुक में ऐसा लिखा हुआ आएगा, कभी ऐसा लिखा हुआ आएगा, ठीक है। दोनों में से एक ही लिखा होगा, इसको कहते हैं खी ओक। इसकी पहली आवाज़ है खे की, दूसरी आवाज़ भी खे की, लेकिन तीसरी आवाज़ इसकी है काफ की, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ को नोट करें, जैसे ये पहले कॉन्सोनेंट है, पहला कॉन्सोनेंट घियो का आप देख रहे हैं, ठीक है। इसकी पहली आवाज़ कौन सी है? खे की।
तो कोई के जी किसी के जहन में ये सवाल पैदा हो सकता है कि जी देखें इसकी भी पहली आवाज़ खे की है और इसकी भी पहली आवाज़ खे की है, तो कोई मसला नहीं है। अगर इसकी भी पहली आवाज़ खे की है और इसकी भी खे की है तो कोई टेंशन और मसला नहीं है। हूबहू वैसे याद कर लेना जैसे मैंने ये आवाज़ें लिखी हैं, ठीक है, जैसे मैं आपको ये सिखा रहा हूँ। आगे देखते हैं जी। आगे बा कॉन्सोनेंट है, आगे आ गया जी हमारे पास कॉन्सोनेंट है, वो है थीगत। थीगत की पहली आवाज़ होगी थ की, थ थ, ठीक है, यानी कि ते और हे को मिलकर ये आवाज़ बनी है थ। इसी थीगत की दूसरी आवाज़ भी थ की ही होगी, ठीक है, पहली भी थ, दूसरी भी थ, ठीक है। तीसरी आवाज़ लेकिन इसकी होगी ते की, ठीक है, ते की आवाज़ होगी इसकी। आगे 14वां नंबर कॉन्सोनेंट है जी हमारे पास, वो है फी ओप। इसको कहते हैं फी ओप। इसकी पहली आवाज़ फ, फ, यानी कि पे और हे को मिला के फ। दूसरी आवाज़ भी यही सेम फ, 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 यानी कि पे और हे को मिला के ये बना है। लेकिन इसकी तीसरी आवाज़ होगी पे की, ठीक है, जो उर्दू में पे की आवाज़ होती है वही इसकी तीसरी आवाज़ होगी। 14वें नंबर वाला कॉन्सोनेंट आ गया हमारे पास छी ओत। इसको हम क्या कहते हैं, छी ओत। इसकी दो शक्लें हैं, एक ये शक्ल है, एक ये शक्ल है। बुक में कहीं ये इस्तेमाल होगी, कहीं ये होगी इस्तेमाल, कोई मसला नहीं, जो सी मर्जी हो, आपने दोनों शक्लें याद करनी है क्योंकि कोई भी हो सकती है इस्तेमाल, तो आपको तो पता होना चाहिए ना इस चीज़ का। इसकी पहली आवाज़ है छ, छ, यानी कि चे और हे को मिला के छ। दूसरी आवाज़ भी बिल्कुल सेम है, छ, छ, ठीक है, यानी कि चे और हे दोनों को मिला के इसकी आवाज़ बनती है। लेकिन इसकी तीसरी आवाज़ होगी ते की। तो बहुत से कॉन्सोनेंट ऐसे हैं जिनकी एंड वाली आवाज़ ज़्यादातर ते की है, ठीक है, तो कोई मसला नहीं है, उससे कोई परेशानी नहीं है, कोई कंफ्यूजिंग वाली ये बात नहीं है। इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ आपकी क्लियर होती जाएगी। 15वां नंबर वाला कॉन्सोनेंट हमारे पास है जी, इसको हम कहते हैं संगगियोक। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने जो है वो देखा होगा मेरे लेक्चर 2, जिसमें मैंने इनके कॉन्सोनेंट्स की शक्लें और इनके नाम बड़े अच्छे से तफसील के साथ एक्सप्लेन किए थे, ठीक है। अगर नहीं देखें तो जाएं वहाँ से स्टार्ट लें, वरना आगे आगे वाले लेक्चर्स तो आपके बिल्कुल ऊपर से गुजर जाएंगे। ये है जी संगगियोक। इसकी पहली आवाज़ बी काफ की, दूसरी आवाज़ भी काफ की और तीसरी आवाज़ भी काफ की। तीनों आवाज़ें इसकी सेम, कोई मसला नहीं, ठीक हो गया। 16वां कॉन्सोनेंट आ गया जी, इसको हम कहते हैं संग दीगत, ठीक है। इसकी पहली आवाज़ ते, दूसरी आवाज़ भी ते और तीसरी आवाज़ भी ते। उसके बाद है हमारे पास संग बियोप। इसकी पहली आवाज़ पे, दूसरी आवाज़ बी पे और तीसरी आवाज़ बी पे, यानी कि तीनों आवाज़ें सेम हैं। 18वां कॉन्सोनेंट हमारे पास आ गया संगशियोत। एक तो इसके लिखने का ये तरीका है, ठीक है, दूसरा ये तरीका है, यानी कि इसकी दो शक्लें हैं। बुक में कभी ये इस्तेमाल हो, देखें वो जो ईपीएस बुक है ना, मैं असल में उसी का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अभी कुछ चीज़ें हैं रजिस्टर पे सिर्फ समझने वाली, तो ऐसा ना समझिएगा कि मैंने वो बुक से तो आपको पढ़ाया ही नहीं। असल में हम उसी बुक को फॉलो कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें उसके पहले दूसरे चैप्टरों में आती हैं, तो जो कि रजिस्टर पे समझाने वाली हैं, ठीक है। बाकी हर चीज़ उसी पैटर्न के साथ चल रहे हैं। इसको कहते हैं संगशियोत। इसकी पहली आवाज़ या सीन की या शीन की,
दूसरी आवाज़ सीन की या शीन की, दोनों में से एक, या सीन या शीन। कुछ अलामात और निशानियां बताऊंगा, आपको पता चल जाएगा कि सीन की पढ़नी है या शीन की पढ़नी। अभी उसके बारे में नो टेंशन। तीसरी आवाज़ ते की। अब यहाँ पे ज़रा गौर करें 7वें कॉन्सोनेंट पे, ये था शीयोत और ये कौन क्या है, संग शीयोत, ठीक है। तो इसकी भी यही आवाज़ें थी, पहली भी ये, दूसरी भी ये, तीसरी भी ये, इसकी भी वही है, ठीक है। तो कोई मसला नहीं, अगर सेम है कोई परेशानी नहीं। 19वां कॉन्सोनेंट है संग जियोत। इसको क्या कहते हैं, संग जियोत। एक तो इसको ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है, और एक इसको ऐसे लिखा जाएगा। दोनों में से कोई भी शक्ल किताब में इस्तेमाल हो सकती है, आपको पता होना चाहिए क्या है। इसकी पहली आवाज़ होगी चे की, दूसरी आवाज़ होगी चे की, और तीसरी आवाज़ होगी ते की। यानी कि पहली दोनों आवाज़ें इसकी सेम है, पहली भी सेम है, पहली भी सेम है, दूसरी भी इसकी सेम है, और तीसरी आवाज़ इसकी मुख्तलिफ है, यानी कि ते की आवाज़ है, ठीक है। अब इससे पहले कि मैं जो है वो इंडियंस के लिए जो है चूँकि इल्म तो बाँटना होता है ना, चाहे कोई कहीं से भी ताल्लुक़ रखता है, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता है। इससे पहले कि मैं उस तरफ जाऊँ, पूरी क्लास का बेहतरीन तरीके से मुझसे रिव्यू ले लें। ये मैंने 19 कॉन्सोनेंट लिखे कोरियन ज़ुबान के, ठीक हो गया। मैंने कहा कि हूबहू जैसे मैं करवा रहा हूँ वैसे ही याद करें। ये बात सीख लें कि कोरियन ज़ुबान में हर कॉन्सोनेंट की 3-3 आवाज़ें हैं। हर कॉन्सोनेंट की 3-3 आवाज़ें हैं, ठीक है। ऊपर मैंने लिखा पहली आवाज़, और आगे मैंने इन सब की पहली आवाज़ लिख दी ऐसे तरतीब के साथ, ये इसकी, ये इसकी, ये इसकी, ये इसकी, ऐसे, ठीक है। फिर मैंने लिखा दूसरी आवाज़, और फिर मैंने ऐसे इस खाने में सारी दूसरी आवाज़ें लिख दी इन कॉन्सोनेंट्स की, जैसे गियो की दूसरी ये, नियोन की ये, दीगत की ये, ठीक है, रियोल की ये, ऐसे बिल्कुल सीधी लाइन में, ठीक है। तीसरे मैंने जो खाने में लिखा ऊपर तीसरी आवाज़, और मैंने इन कॉन्सोनेंट्स की तीसरी तीसरी आवाज़ें यहाँ पे लिख दी, ठीक है। बिल्कुल ऐसे तरतीब के साथ चलना है, कंफ्यूज नहीं हो जाना आपने। वीडियो के दौरान मैंने थोड़ा नोट किया कि पेज थोड़ा जो है वो पंखे की हवा की वजह से मूव हो रहा था, तो उसके लिए मैं आपसे माज़रत चाहता हूँ। इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट टाइम जो है एहतियात करूँगा कि आपके लिए बिल्कुल कंफर्टेबल जो है तरीके के साथ मैं एक्सप्लेन कर पाऊँ। अब एक चीज़ को अच्छे से समझ लें, देखें ये घियोक है, इसके तीनों आगे इसकी आवाज़ें लिखी हैं, ये पहली आवाज़, ये दूसरी आवाज़, ये तीसरी आवाज़, ठीक है। इसी तरह आगे जो है वो मैंने लिखा नियोन, नियोन की पहली आवाज़, ये दूसरी आवाज़, ये तीसरी, ठीक है। इसको हूबहू ऐसे ही याद कर लेना है जैसे मैंने एक्सप्लेन किया आपको, ठीक हो गया। अगली क्लास लेने से पहले आप इस काबिल हों कि आपको कॉन्सोनेंट्स के नाम याद हों, ये वाले जो मैंने लिखवाए थे, अच्छे तरीके के साथ, और इनकी पहचान हो, मिक्स नहीं कर देना। और अगली बात, इनकी तीनों आवाज़ें याद हो आपको बेहतरीन तरीके से, ठीक है। और लेक्चर नंबर 3 में मैंने वावल्स सिखाए हैं। वावल्स, एक चीज़ मैं ये भी इसको क्लियर करता जाऊं, जो कि मैं समझता हूं कि बहुत ज़रूरी है। ये था हमारा लेक्चर नंबर 3 वावल्स के ऊपर, ठीक है। तो वावल्स के वही आवाज़ें हैं जो मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। इसकी कोई 3, 2 या 1 आवाज़ नहीं, इसकी एक ही आवाज़ है, ठीक है, वावल्स की। जैसे कि इसकी आ, या, ओ, यो, ई, इसकी जो मैंने आवाज़ें बता दी वही हैं, ठीक है। इसकी 3-3 आवाज़ें नहीं, वावल्स की एक-एक ही आवाज़ है। अब पाकिस्तानियों के लिए वीडियो ख़त्म हो चुकी है, अब जो इंडियंस हैं उनको थोड़ा मैं एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है, क्योंकि वो उर्दू ज़ुबान को नहीं समझ पाते। इंग्लिश में मैंने इनकी साउंड्स लिखी हैं, ठीक है। हर कॉन्सोनेंट की 3-3 आवाज़ें हैं, जैसे ये गियोक है। कोरियन ज़ुबान में हर कॉन्सोनेंट की 3-3 आवाज़ें हैं, ये तो मैं आप समझ गए होंगे, ठीक है। देखें ये गियोक है, एक खाने में लिखा मैंने फर्स्ट साउंड, दूसरे खाने में लिखा मैंने
टोन्ड साउंड यानी कि सेकंड साउंड, और तीसरे खाने में लिखा है थर्ड साउंड। गियोग की पहली साउंड होगी के एच की, ठीक है, जो यानी कि जो इंग्लिश में के एच की साउंड होती है, ख ख। दूसरी जो होगी वो जी की, तीसरी अकेली के की। ऐसे नियोन की पहली एन, दूसरी एन, तीसरी भी एन। देगत की पहली थ थ, ठीक है, दूसरी अकेला डी, तीसरी टी। रियोल की पहली भी आर, दूसरी भी आर, तीसरी जो है वो एल। मियोम की पहली भी एम, दूसरी भी एम, तीसरी भी एम। बियोब की पहली फ फ, दूसरी बी और तीसरी पी, ठीक है। इसको ज़रा गौर कर लें, फ फ, इसकी आवाज़ होगी फ। आगे है मैंने लिखा जी शियोत, ठीक है। शियोत की पहली आवाज़ या तो अकेले एस की होगी, ठीक है, या एस एच की होगी, यानी कि ये स, ये श, ये स, ये श, ठीक है। दूसरी आवाज़ भी सेम ही है, या स या श। तीसरी इसकी टी की होगी, ठीक है। आगे है जी ईयोंग आ गया, इसकी पहली आवाज़ भी साइलेंट है, यानी कि कोई आवाज़ नहीं, दूसरी भी इसकी कोई आवाज़ नहीं है, और इसके बाद जो है वो इसकी तीसरी आई एन जी की आवाज़ है, जो इंग्लिश में आई एन जी की होती है आवाज़, यानी कि इंग, ठीक है। उसके बाद आ गया जी ये है जियोत, इसकी पहली आवाज़ होगी छ। हो सकता है इंग्लिश में मेरा वो लिखने का मतलब ना हो जो आप समझ रहे हैं, तो मैं आपको जिस पे मुझे डाउट है ना वो मैं आपको एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ अपने मुंह से उसकी साउंड निकाल के। इसकी पहली साउंड होगी छ छ, दूसरी होगी जे की साउंड, जो इंग्लिश में जे की साउंड है, तीसरी टी की। हियोत आ गया, ठीक है, इसकी पहली साउंड भी एच की, दूसरी भी एच की, तीसरी टी की। खियोक आ गया, इसकी पहली साउंड होगी ख ख, दूसरी भी ख ख, तीसरी के की। थीगत आ गया, इसकी पहली थ थ, दूसरी साउंड इसकी होगी थ, यानी कि सेम थ, और तीसरी साउंड होगी टी की। आगे आ गया फी ओप, ठीक है, फी ओप की पहली होगी फ, दूसरी भी होगी फ, तीसरी होगी पी की, ठीक है। आगे आ गया छियोत, इसकी पहली साउंड होगी छ, दूसरी भी यही होगी छ, पहली भी छ छ, दूसरी भी छ छ, और तीसरी होगी टी की। आगे आ गया संग योग, पहली भी के, दूसरी भी के, तीसरी भी के। आगे आ गया संग दीगत, पहली भी टी, दूसरी भी टी, तीसरी भी टी। आगे आ गया संग बियोप, पहली भी पी, दूसरी भी पी, तीसरी आवाज भी इसकी पी की। आगे आ गया संग शियोत, ये भी इसके लिखने का तरीका ये भी। जैसे इस कॉन्सोनेंट की देखें, जैसे शियोत की पहली आवाजें तीनों है ना, वैसे इसकी आवाजें हैं, यानी कि पहली या तो स या श, दूसरी भी या स या फिर श, और तीसरी टी की होगी। आगे आ गया संग जियोत, पहली छ, सॉरी ये मुझसे गलती हुई है, इसकी पहली, ये देखिए यहाँ भी मैंने सी एच लिख दिया, यहाँ भी मैंने सी एच लिख दिया, लेकिन फर्क है इनकी आवाज में। इसकी तो होगी, ये वाले सी एच से मुराद है छ छ, ठीक है, लेकिन ये वाले सी एच से यहाँ मुराद है चे की आवाज, यानी कि च च। संगजियोत की पहली साउंड होगी च की, दूसरी भी च की, तीसरी टी की। हालांकि छियोत की पहली होगी छ की, देखिए फर्क देख लें, ये है छ और ये है च छ च, ठीक है। तो ये थी वजाहत, कुछ मैंने कोशिश की कि मैं इंग्लिश में भी कर दूं। काइंडली अगले लेक्चर से पहले इन जो लेक्चर में सिखा चुका हूं, वावल सिखा चुका हूं, हर चीज़ को स्टेप बाय स्टेप अच्छे से तैयार कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।